શરૂઆત જૂનાગઢના ભવનાથમાં શિવરાત્રીનો મેળો ધામધૂમપૂર્વક ચાલી રહ્યો છે અને મેળામાં ભક્તોનું ઘોડાપૂર પણ ઉમટી રહ્યું છે દેશભરમાંથી જુદા જુદા તેર અખાડાઓના સાધુઓ પણ ભવનાથ ખાતે પહોંચ્યા છે ત્યારે ભવનાથમાં નાગા સાધુઓએ ભાંગનો પ્રસાદ ગ્રહણ કરી અને શિવરાત્રીની ઉજવણી કરી હતી

आप कहाँ से आए महाराज जय गिरनारी ओम नमो नारायण हमारा आश्रम वीरपुर गुजरात वीरपुर जलाराम भोलेश्वर महादेव मंदिर वहाँ के हम रहने वाले हैं। और अभी फिलहाल प्रयागराज कुंभ मेले से आए हैं यहाँ महाशिवरात्रि का मेला करने और हम इधर आज से नहीं बल्कि 19 साल से आ रहे जब हमारी छोटी उम्र थी जब से ये शिवरात्रि का मेला करने आ रहे और हमारे गुरु पीर हमारे अखाड़े अत्याधिक आदि अनादि से ये मेला करने आ रहे हैं महाराज जी ये भस्म की उदाहरण करते हैं, की करते हैं। है रुद्रा उदाहरण करते है ऐसा है जी देखिए नारी के होते सोलह श्रृंगार और साधु के होते बत्तीस श्रृंगार तो ये जो भस्म का आपने बताया ये जो भस्म है ये तो हमारे दस नाम की चद्दर है जैसे कि कोई हमको पूछता है कि भस्म क्या चीज है तो उसको कहते दस नाम की चद्दर और रुद्राक्ष ये हमारा एक आभूषण मान लो जैसे आपका आभूषण सोना चांदी इत्यादि है वैसे हमारा आभूषण रुद्राक्ष है कंठी है माला है पुष्प है जटा है ऐसा कमंडल चिपिया ये भगवान शिव की भक्ति के बारे में बताइए अब ऐसा है देखो महादेव तो एकदम भोले हैं आप बस उसको पूजो चाहे किसी भी रूप में और कोई से भी रूप में आप पूजो वो साक्षात प्रकट हो जाते और ये कलयुग में तो ये कहा गया है कि कलयुग केवल नाम आधारा सुमरत सुमरत होवत पारा सत्युग में तो ऋषि मुनियों भक्तों को हजारों वर्ष करोड़ों वर्ष लाखों वर्ष तपस्या करनी पड़ती थी उसके बावजूद भी ईश्वर की प्राप्ति उनको नहीं होती थी बल्कि ये कलयुग इतना सरल युग है कि इसमें अगर आपको परमात्मा की प्राप्ति करनी है तो आप पवित्र मन से खाली पांच बार ईश्वर के नाम ले लो तो वो प्रकट हो जाएंगे लेकिन वो भी नहीं ले पाते क्योंकि आदि व्याधि उपाधि क्या ये सब चीजों से घिरा हुआ है संसार आ, आप एक नागा साधु है नागा साधु का तपस्या कैसी होती है फिर वो रहते कैसे हैं? कहाँ रहते हैं ऐसा है, है देखिए नागा साधु का जीवन है शून्य के बरोबर होता है किसके बरोबर शून्य नागा साधु और, और शिव अवतार कहा जाता है शिव जी की भी लिंगी पूजा होती है और नागा साधु की भी लिंगी पूजा होती है और रही रहने की बात तो साधु तो फिर एकदम फक्कड़ जैसे कि वो नागा साधु बनने के बाद हमारा खुद का जिंदा पिंड कर दिया सात सात पीढ़ी पीढ़ी हमने अपना चौदह पीढ़ी का पिंड दान कर दिया अपने ये संसार से मुक्त हो गए अब हमारा ये साधु में नया जन्म हुआ है जो हमारा मात पिता का जो भी हमको दिया हुआ था वो सब हम कुंभ में छोड़ के आ गए अब जो हम लेके आए हमारे गुरु महाराज का लेके आए धन्यवाद તો એમનું કહેવું એવું છે કે અમે તો અમારું પિંડદાન કરી દીધું છે અને અમને નવું જીવન મળ્યું છે અને આ જે નવું જીવન છે નાગા સાધુ તરીકેનું એ ભગવાન શિવને સમર્પિત છે કંઈક આ જ રીતે આ જ ભક્તિભાવ સાથે શિવ ભક્તો જે નાગા સાધુઓ છે જે અલગ અલગ જગ્યાએ વિચરણ કરતા હોય છે ને અત્યારે ભવનાથ મંદિર પરિસરમાં અહીંયા ડેરો જમાવીને બેઠા છે ભગવાન શિવની આરાધના કરી રહ્યા છે હર હર મહાદેવના નાદ સાથે એ ભક્તિ મહાદેવને અર્પણ કરી રહ્યા છે કેમેરામેન ભર સાથે જીએસટીવી હિના પંચાલ ભવનાથ